मिस्टर अरुण जी, आपको किसी ने याद किया है। मिस्टर अरुण जी, आप कहाँ पे हैं? आपको किसी ने तहे दिल से याद किया है। आप अपना कॉल उठा लीजिए ना। मिस्टर अरुण जी, कहाँ पे हैं? प्लीज पिक अप द कॉल। प्लीज पिक अप द कॉल अरुण जी, अपना कॉल रिसीव कीजिए ना। प्लीज पिक अप द कॉल।